ना वो हम जो है ना इसके जो है ना रिपेयर करते हैं। ठीक है, शुरू तो की थी ये चेक करें जी। ये हमारे पास बटनों वाला फ़ोन है, ये कीपैड मॉडल है। जिनको कोड नहीं ना लगते वो मैं ओल्ड मॉडल करता हूँ। ठीक है, जिस भाई ने करवाना होगा मेरे से रब्ता करे, मैं ऑनलाइन आके कर दूंगा उसको। ठीक है, ऑनलाइन सर्विस है। ये देखें जी, ये अब हम रिपेयर करेंगे इसको। ये ऑनलाइन सर्विस है मेरे पास। जिन भाई कीपैड जितने भी मॉडल है, ठीक है, जिनको कोड नहीं वर्क करता, ये अभी हम देखें रिपेयर करेंगे। ठीक है, इनकी बूट की हम लगाएंगे। थोड़ा नेड़े आ, ये देखें, ये बूट की लग गई। ये देखें, ये ऑटोमेटिक ही नेड़े काटना, थोड़ा नेड़े काट यार। ये देखें ऑटोमेटिक ये रिपेयर हो रहा है। ठीक है, बूट डन हो गया। ये देखें जी, ये रिपेयर होगा, अप्लाई हो गया। ठीक है, ओरिजिनल IMEI जो इसका है। अभी इसको हम ऑन करके आपको चेक करवाते हैं कि आपकी तसल्ली हो जाए। ठीक है, जितने भी कीपैड वाले मॉडल हैं जिनको कोड नहीं लगता वो मैं नीचे अपना नंबर दे रहा हूँ, मुझसे करवाएं। ठीक है, मुनासिब कीमत में मैं कर दूंगा ऑनलाइन। अच्छा, ये सबसे पहले देखेंगे हमारी सिम उठाता है कि नहीं उठाता। ठीक है, सबसे पहले हम ये आपको दिखाएंगे। ये देखें, 10 आवर वर्किंग। ठीक है, और उसके बाद हमने जो नेटवर्क लगाया ना हम वो आपको दिखाते हैं। ये देखें, ठीक है, ये देखें जी 6779 एबिलिया नेरे कार। ये देखें 6779। ठीक है, जो जितने भी मॉडल है कीपैड वाले, ठीक है, अगर आपसे कोड नहीं वर्क होता तो मुझसे करवाएं। ठीक है, ओके, अल्लाह हाफिज़। अपना ख्याल रखिएगा। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बाय।